میں مدعو کیا گیا ہے اور رحمت دی گئی ہے. اور میں یہ بھی ضرور آپ کو بتانا چاہوں گا کہ اس مقام پر جہاں آج آپ جمع ہوئے ہیں, کھڑے ہیں, بیٹھے ہیں یا مجھے سن رہے ہیں, یہ مقام دارالسلام ہے اور اسی دارالسلام سے ہم نے اپنی جدوجہد کا آغاز کیا تھا. مسلمانوں کی حیات سیاسی میں جب تڑپ کے دم توڑ دیا تھا, جب تب تتار لٹ چکے تھے, ہمارے اقتدار ہماری عزتیں قسمتیں لٹ رہی تھیں اور ہمارے تخت تاج عجائب گھر کی زینت بن گئے تھے, تو ایسے ان حالات میں مجلس اتحاد المسلمین نے اپنی جدوجہد کا آغاز کیا. مجلس نے اپنی جدوجہد کا احیاء کے وقت سب سے پہلے اگر کچھ کہا تو یہی کہا, نعرہ دیا تو یہی دیا کہ کلمے کی دنیا پہ مسلمانوں کو منظم کریں گے, متحد کریں گے. دوسرا نعرہ اگر دیا تو وہ یہ دیا کہ مسلمانوں کی تعلیمی پسماندگی کو دور کریں گے. تیسرا نعرہ دیا تو یہ کہ مسلمانوں کے کمزور معیشت کو استحکام بخشیں گے اور اس کو مضبوط بنائیں گے. اور چوتھا اور آخری نعرہ تھا مجلس کا, وہ یہ تھا کہ مجلس سیاست میں حصہ لے گی. مجلس نے سیاست میں حصہ لینے کا پہلا نعرہ نہیں دیا تھا, پہلا نعرہ تھا تو اتحاد کا, دوسرا نعرہ تھا تو علم کا, تعلیم کا, تیسرا نعرہ تھا تو معاشی طور پہ مسلمانوں کی زندگیوں میں ایک نئی خوشحالی کو لانا اور پیدا کرنا. تو مجلس اتحاد المسلمین نے پہلی سے لے کر آج تک تعلیم کے میدان میں کام کیا, اور جب تعلیم کے میدان میں اپنے کام کا آغاز کیا تو مجلس اتحاد المسلمین کے راستوں میں کئی رکاوٹیں آئیں, کئی مصیبتیں آئیں, کئی مصائب آئے, کئی مشکلات آئیں اور جیل بھی آئی. فخر ملت مولانا عبدالواحد اویسی صاحب نے جو مجلس اتحاد المسلمین کا حیا کیا تھا, مجلس کا حیا کرنے کا ان پر الزام لگا کر چنچل گڑے کی جیل میں 11.5 مہینے تک جیل میں نظر بند کر دیا گیا تھا, اور ان سے یہی بات بار بار حکومت وقت کہتی تھی کہ مجلس کو غیر سیاسی نماز بنا دو, سیاست میں حصہ نہ لو. لیکن عبدالواحد اویسی نے 11.5 مہینے جیل میں رہنا گوارا کیا لیکن مسلمانوں کو زندہ لاش بننے نہیں دیا. اور پھر سالار ملت نے اپنے خدمات کے ذریعے اپنے ضعیف باپ کی مدد کی, ان کا ساتھ دیا اور مجلس کا کام شروع کیا. تو مجلس کا اپنا دفتر بھی نہیں تھا, آج یہاں جہاں آج ہم بیٹھے ہیں اس کو بھی حکومت نے اپنے پاس لے لیا تھا, اور اس میں فائر بریگیڈ کا, فائر اسٹیشن جو آگ لگتی ہے تو بجھاتے ہیں, اس کا دفتر تھا اور دارالسلام ویران ہو چکا تھا. لیکن فخر ملت و سالار ملت کی جدوجہد کا نتیجہ کہ انہوں نے قانونی لڑائی لڑی, سیاسی لڑائی لڑی اور 1970 کے دہلے میں اس کے بعد دارالسلام کو حاصل کیا اور اس ویرانے کو پھر سے آباد کیا اور اس کے اندھیروں کو دور کیا, نئے اجالوں کو لایا, نہ ہی سیاسی مرکز بنایا بلکہ دارالسلام کو مسلمانوں کے تعلیم کے مرکز میں تبدیل کر دیا. یہ کام مجلس نے کیا. یہ بات میں اس لیے آپ سے کہہ رہا ہوں کیونکہ آپ لوگوں کو معلوم ہونا چاہیے کہ ہماری تاریخ کیا ہے. وہ قوم جو اپنی تاریخ سے واقف نہیں ہوتی وہ قوم دنیا میں کبھی آگے نہیں بڑھتی. وہ قوم جو اپنے تاریخ اور ماضی کے غلطیوں کو بھول جاتی ہے تو وہ قوم آگے مستقبل میں کامیاب نہیں ہو سکتی. اس لیے کہہ رہا ہوں, یہ تاریخ کو بیان کر رہا ہوں, اور ایک آشیاں بنانے میں کئی برس لگ جاتے ہیں. آپ اندازہ لگائیے کہ آج یہ دارالسلام جس طریقے سے جگمگا رہا ہے, جس طریقے سے روشن ہے, جس طریقے سے آج یہاں پہ نعرے تکبیر اللہ اکبر کی فضائیں گونجتی ہیں, ایک وقت وہ بھی تھا جب یہ ویران ہو چکا تھا. تو ہم نے اس فاصل کیا
आज आप नजर उठाकर देखें तो आप मिलेंगे कॉलेज एमबीए कॉलेज एमसीए कॉलेज बी फार्मेसी फार्मा डी एम फार्म हॉस्पिटल मैनेजमेंट और उसके बाद में कॉलेज ऑफ आर्किटेक्चर इंटीरियर डिजाइनिंग सारे कोर्सेज के तालीमी इदारे आज इस कैंपस में आपको नजर आते हैं। हमने ये काम किया इसके बाद फिर बुनियादी तालीम को मजबूत करने के मजलिस ने काम किया और आज उसी सिलसिले की एक कड़ी है जो आज आप यहाँ पे जमा है कि आज मदरसा इत्तेहाद मसनवी 2005 से सरकारी मदारिस में उर्दू मीडियम के तुलबा और तालिबात में इंगेज करने के लिए उनको तालीम में आगे बढ़ाने के लिए अपनी जानिब से जो कुछ हो सकता है कर रही है। तफसीलात बहुत से हैं लेकिन मुख्तसरन में ये बात जरूर कहना चाहूंगा कि एजुकेशन किस मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन की जानिब से दिए जाते हैं। छठवीं जमात से लेकर दसवीं जमात तक बैग दिया जाता है, एक स्कूल बैग लॉन्ग बुक दिया जाता है, गाइड दिया जाती है, गाइड सेट छठवीं जमात से दसवीं जमात तक एग्जामिनेशन फीस दिए जाते हैं, पेमेंट ऑफ एसएससी के जितने जो इम्तिहान की फीस होती है वो भी मदरसे की जानिब से अदा होती है, फिर कैश अवार्ड दिए जाते हैं टॉपर स्टूडेंट्स को 7,000 रुपया फर्स्ट क्लास जो स्टूडेंट्स आते हैं एसएससी एग्जाम में उनको भी 5,000 रुपया दिया जाता है और 1.0 जो आते हैं उनको और से लेकर 1.3 तक जो आते हैं 3,000 और 6.0 से 7.9 तक जो मार्क्स आते हैं उनको 500 दिए जाते हैं। मॉडल पेपर भी दिया जाता है सारा मिलन के नाम से कैश अवार्ड और इस वक्त 89 उर्दू मीडियम हाई स्कूल को हम कवर कर रहे हैं, फरीक नंबर मदारिस को कवर कर रहे हैं। ये इस्तीमार के जरिए 8 हल्के असेंबली और शहर हैदराबाद के मुख्तलिफ इलाकों के स्कूल को कवर कर रहे हैं और ये गाइड जो आज दी जाने वाली ये तो सारे रियासत में रियासत तेलंगाना और आगरा में भी ये गाइड्स को हम दे रहे हैं और इसके साथ ही साथ 11,000 ऑल इन वन जो गवर्नमेंट रेगुलेटेड स्कूल्स के हैं उनको दिए हैं जिसकी कीमत लागत तकरीबन 22 लाख रुपए हुई है वो भी हमने दिया है और 2,000 जुमला 90 स्कूल में 2,024 स्टूडेंट्स को हमने 2,53,000 रुपया ये भी हमने उनको दिया है और सारे गुजश्ता जून दिसंबर 2014 में जुमला जो खर्च आया है वो 26,580 स्टूडेंट्स इससे इस्तेफादा उठाए हैं और इसकी लागत करीब 67,46,500 रुपया हुई। सितंबर 2015 में ही जो एजुकेशन किट दिए गए थे वो 13,000 स्टूडेंट्स को दिए गए थे और इसकी लागत करीब 40,53,000 रुपए हुई। नवंबर 2015 में एसएससी एग्जाम की जो फीस दी गई थी 2024 स्टूडेंट्स की वो उसकी लागत भी 2,53,000 रुपया। दिसंबर 2015 में एसएससी के ऑल इन वन 7,000 स्टूडेंट्स को स्कूल्स को दी गई थी उसकी भी लागत करीब 12,72,500 रुपया हुई और इस तालीमी साल में जून और दिसंबर 2015 में 22,024 स्टूडेंट्स को फायदा हुआ इस स्कीम के जरिए और जुमला रकम जो इस पर खर्च हुई है वो 55,75,500 रुपया। और फिर मैं ये बात भी जरूर कहना चाहूंगा सुनने वालों तक इस पर जरूर पहुंचाना चाहूंगा कि हालिया 10 वर्ष में जो स्कीम जो शुरू हुए जैसे एजुकेशन किट है एसएससी एग्जाम फीस है एसएससी टॉपर्स है ऑल इन वन है तो जुमला स्टूडेंट जो इससे इस्तेमाला उठाए हैं फायदा उठाए एजुकेशन किट 87,100 एसएससी एग्जाम 23,000 जो फीस दिए हैं तो 23,410 स्टूडेंट्स के 23,410 स्टूडेंट्स को दिए हैं और एसएससी टॉपर्स को जो दिए हैं 3,207 तो अगर हम ऑल इन वन को लेते हैं तो 62,600 स्टूडेंट्स को ऑल इन वन हम दिए और टोटल जो इस पर रकम जो खर्च हुई है आपको सुन के हैरत होगी कि अब तक जो रकम खर्च हुई है वो 3,47,38,000
ये जुमला स्टूडेंट जो इससे इस्तेफादा उठाए हैं, आपको सुन के हैरत होगी कि अब तक 1,76,317 स्टूडेंट्स को ये सारे इस बात से फायदा हुआ है, इस्तेफादा उठाए हैं। तो आप बताइए कि 1,00,000 से ज्यादा स्टूडेंट्स की मदद मदरसे इत्तेहाद-ए-मुस्लिमीन के जानिब से 1,76,000 स्टूडेंट्स की मदद की गई, तो ये अपने आप में एक गैर मामूली कारनामा है। और मदरसे इत्तेहाद-ए-मुस्लिमीन सिर्फ जबानी जमा खर्च नहीं करती बल्कि अमली तौर पर काम करती है। मदरसे इत्तेहाद-ए-मुस्लिमीन के जानिब से सालान-ए-मिल्लत के नाम से मैं एक ट्रस्ट चला रहा हूँ। मेरा है ट्रस्ट, लेकिन मैं ये नहीं कहूंगा कि ये मेरा है, बल्कि मैं ये कहूंगा कि ये भी मदरसे इत्तेहाद-ए-मुस्लिमीन ही का हिस्सा है। हम सालान-ए-मिल्लत एजुकेशन ट्रस्ट के गैर इंतजाम स्कूल चलाते हैं। अमर बेग स्कूल है, पहले अपने माँ बाप का एहतराम करो, माँ बाप की इज्जत करो। यह
एहसान होता है। जो औलाद अपनी माँ बाप का एहतराम नहीं करती, माँ बाप से मोहब्बत नहीं करती, उनकी इज्जत नहीं करती, उस औलाद को ना दुनिया ही मिलती है ना आखिर। अपने माँ बाप की खिदमत करो और उस एक लफ्ज जब एक इंसान की नेकी और बदियों को तराजू में तोला जाएगा, नेकी का पल्ला भारी है तो जन्नत, बदी का पल्ला भारी है तो दौलत, नेकी का पल्ला भारी है लेकिन सिर्फ एक लफ्ज सारी नेकियों को खत्म कर देगी। और वो लफ्ज क्या है? अपने मां के लिए उफ का लफ्ज इस्तेमाल किया, वो सारी नेकियों को खत्म कर देगा। तो इसलिए मां बाप का एहतराम करो। मैं आज अगर जिंदा हूं, इतने बड़े हमले के बाद खड़ा हुआ आपके सामने, मैं कोई बहुत ज्यादा पढ़ा लिखा नहीं हूं, पढ़ नहीं सका ज्यादा, लेकिन फिर भी आज इज्जत है, दौलत है, शौहरत है, बुहान है, पहचान है, तो मैं कहूंगा ये सब कुछ मेरे मां बाप की दुआओं की वजह से। मेरे वाले मुझे बहुत दुआ देते, सारा मिलने मुझे बहुत दुआ देते, हर लम्हा मुझे सारा की याद आती है। और अपने मां बाप की खबर करो, मां बाप अगर जिंदा है तो उनकी खिदमत करो, उनके साथ वक्त गुजारो, उनके साथ जितना हो सकता है बैठो, सीखो उनसे। जब मां बाप हमसे बिछड़ जाते हैं, अल्लाह को प्यारे हो जाते हैं, तो जब हमको एहसास होता है कि मां क्या थी, बाप क्या था, हमारे बाप थे तो हमको बेफिक्री थी, एहसास नहीं था, लेकिन आज सालार नहीं है तो हमको एहसास है कि बाप का नहीं होना कितना बड़ा एक सदमा रहता है, कितना बड़ा एक गम रहता है। टीचर ने, किसी उस्ताद ने या किसी उस्तादी मां ने अगर एक लफ्ज भी पढ़ाया है तो उस उस्ताद की इज्जत करो, उस उस्ताद उस टीचर का एहतराम करो, और उस सिखाने वाले उस टीचर के उस एक हर एक इल्म को कभी नहीं भूलना। अगर आप ये दो चीजें कर रहे हैं तो याद रखो मेरी बात को, जिंदगी में कभी भी आप नाकाम नहीं हो, जिंदगी में कभी भी नाकाम नहीं होंगे। और अल्लाह को राजी रखो, जिंदगी में एक रखीर बनाओ, हलाल और हराम की तमीज करो, दुनिया की दौड़ में आगे जाओ। बराबर में चाहूंगा कि बुर्का पहनकर हिजाब करते हुए मेरी बहन मेरी बच्ची आगे बढ़े और दुनिया के मुकाबले में सबसे बाजू फड़ने का मुकाबला करे, लेकिन हिजाब के साथ कपड़े के साथ एक रखीर डाल कर रहे और दुनिया को बता दे कि हिजाब करने वाली लड़की किसी से पीछे नहीं है, हिजाब करने वाली भी जान तक पहुंच सकती है, टेक्नोलॉजी वहां तक कर सकती है, साइंस को अपने कदमों में ला सकते हैं। ये काम करो। आप उर्दू मीडियम के हैं तो आपको शर्मिंदा होने की जरूरत नहीं है, और ये जबान है, ये हमारी पहचान है, ये हमारी ताकत है, हमारी अजमत है, हमारी शान है, हमारी शौकत है। और दुनिया के कई जबानों में मैं कहूंगा सबसे मीठी, सबसे प्यारी और सबसे अच्छी जबान अगर कोई है तो वो उर्दू है। मेरा अपना भाई हो, मेरे अपनी बहन हो, दुनिया में कई चीजें हैं जिससे हम आगे बढ़ सकते हैं। मैं आपसे ही दरखास्त करूंगा कि इल्म को हासिल करो, अल्लाह को राजी रखो, नमाज के पाबंद बनो, सुन्नत रसूलुल्लाह पे अमल करो, अहादीस को पढ़ो, कुरान को पढ़ो और कुरान को तर्जुमे से पढ़ो, और गलत रास्ते पर न जाओ, सही रास्ते पर रहो। जिंदगी में एक लकीर खींच दो, एक हुदूद बना दो, हम इस लकीर को पार नहीं करेंगे, थामेंगे नहीं, ये हुदूद है, हम इसके आगे नहीं बढ़ेंगे। अब वो अगर बना देंगे, लकीर खींच लेंगे, तो दुनिया की कोई ताकत हमको गुजर नहीं कर सकती, हमको कमजोर नहीं कर सकती, हमको हर रास्ते पर नहीं ला सकती। और जो दीन में मजबूत होगा, कुरान में मजबूत होगा, अल्लाह के एहकामात पे मजबूत वाकफियत होगी, रसूलुल्लाह के सुन्नत से वाकफियत होगा, रसूलुल्लाह के अहादीस से वाकफियत होगा, ईमान मजबूत होगा, तो दुनिया की कोई ताकत उस मजबूत ईमान रखने वाले को खटका नहीं सकती, गलत रास्ते पे नहीं ला सकती। अल्लाह उसकी मदद करता है, गुमराही से बचाता है और उसको गलत रास्ते पर जाने से रोकता है और सही रास्ते पर ले जाता है। लेकिन इसके लिए हमको
आज तालीम के मैदान में अल्लाह हमारे वालिदैन यहाँ जितने लोग हैं जिनके वालिदैन अल्लाह उनकी मदद करे, अल्लाह हम सबको सेहत दे, हमारे घरों में जो बीमार है अल्लाह उनको शिफाए कामिल अता फरमाए, हमारे घरों में जो मखलूस है हमारे भाई बहन है अल्लाह उनके कर्जों को दूर फरमा, अल्लाह जो मुसीबत जमा मुसलमान है अल्लाह इनकी मुसीबतों का खात्मा कर दे, अल्लाह जो परेशान हर मुसलमान है इनकी परेशानियों को दूर फरमा दे, अल्लाह तालीम की जिद्दोजहद में आज हमारे बच्चे जो आगे बढ़ रहे हैं अल्लाह इनकी जिद्दोजहद में इनको कामयाबी और कामरानी अता फरमा, अल्लाह जो हमारे कमजोर भाई बहन है बच्चे हैं तालीम के मैदान में अल्लाह तो इनको ताकत दे, अल्लाह इनको हाबिल बना और गैरी तौर से इनके इल्म में और इजाफा कर दे, इनकी यादाश्त में इजाफा कर दे, और जो बच्चे हमारे सेकेंड क्लास या थर्ड क्लास है अल्लाह इनको फर्स्ट क्लास बना दे, जो बच्चे बच्चियां हमारे फर्स्ट क्लास है अल्लाह इनको डिस्टिंक्शन बना दे, जो डिस्टिंक्शन लाते हैं अल्लाह उनको ऑनर्स में ला दे, अल्लाह जो ऑनर्स में लाते हैं इस रियासत इस मुल्क के टॉपर बना दे, अव्वल बना दे अल्लाह इनको, अल्लाह को हमारी मुसीबतों में हमारी गरीब मदद करना, अल्लाह को हमारी रहनुमाई करना, हम सबको नेक बना, हम सबको एक बना, हम सबकी ताकत बने अल्लाह, हम सबको कामयाब और कामरानी अता फरमा दे।